दिल्ली मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल कोरोना आक्रांत होइतिबा ने संदेह करा जाउछि। तांकोठारे सामान्य लक्षण प्रकाश पाइबा परे से आज होम आइसोलेशन रहिछंती। गतकाली सांबादिक सम्मेलन पर केजरीवाल ज्वर लक्षण देखा देइथिला। या सहित तांकर गला मध्य संक्रमण होइछि। तेणु आसंता काली तांकर कोविड टेस्ट करा जिवो। तेबे आज केजरीवाल समस्त कार्यक्रम बातिल करा जाइछि। एने अधिक आलोचना फोन लाइन अच्छी आम नुआ दिल्ली प्रतिनिधि शिवानंद राउत। शिवानंद, जहाँ खबर आसी पहुँचुछि कि दिल्ली मुख्यमंत्री कोरोना लक्षण देखा देबारु तांकर कोरोना टेस्ट करा जिवो। तेबे केउ भली भाबरे तांकर लक्षण देखा देइथिले एवं केउ लक्षण देखा देबा परे ए आशंका सृष्टि होला कि तांकर कोरोना टेस्ट करा जिवो। देखो दिल्ली मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल सामान्य ज्वर और गलार काश अनुभव करुँच बर्तमान आइसोलेशन ही केजरीवाल रही निज घरे आइसोलेशन रही आसंता काली दिल्ली मुख्यमंत्री कोरोना टेस्ट करा ऑफिशियली सोर्स जना पड़ी। तेज रविवार दिन अपराह में मुख्यमंत्री असुस्थ प्रथम हो पड़ते से निजे अनुभव करते ज्वर भली लगुच गलार से जंत्रणा अनुभव करुँच संक्रमित होता नहीं से अनुभव करुँच से निजे आइसोलेशन रहा स्थिर करते घर बर्तमान निजे आइसोलेशन रही। आसंता काली कोरोना टेस्ट करा टेस्ट पर ही जना पड़ो एक्जाक्टली कोरोना लक्षण रही ना अन्य किसी कारण जो से ठंडा ज्वर कि अन्य किसी कारण रही जहाँ से भावुं कोरोना होता पारे आक्रांत होता पारती आसंता काली ही जना पड़ो टेस्ट पर। किंतु बर्तमान समस्त ऑफिशियली मीटिंग को कैंसल कर दिया जाए। आज कि आसंता काली कौन मीटिंग समस्त मीटिंग को बर्तमान कैंसल करने पर समस्त कहु एकाकी रहा दिजा उचित एवं घरे ही से आइसोलेशन बर्तमान अच्छा डॉक्टर परामर्श डॉक्टर टीम जाकि स्वास्थ्य अवस्था बुझुची घरे परामर्श कौटि ना कौटि दिल्ली में जो भाव नंबर ऑफ केसेस बढ़िबार लगी दिल्ली सरकार नियंत्रण कर लगी खुद मुख्यमंत्री जेहेतु बर्तमान परिस्थिति में निजे लक्षण अनुभव कर कोरोना कि मनरे गोटे सन्देह रही आसंता काली ही जो कोरोना टेस्ट करा तार सठिक कथा आसीपर कि बर्तमान खबर हूँ केजरीवाल बर्तमान निजे आइसोलेशन घर रहा स्थिर कर। निहाती बहुत बहुत धन्यवाद शिवानंद आपन समस्त सूचना। शिवानंद राउत आम दिल्ली प्रतिनिधि थे आमको अधिक सूचना देते कि केजरीवाल असुस्थ होती कोरोना लक्षण देखा देवार आसंता काली परीक्षा करा वर्तमान समय आइसोलेशन रखा जाए। नमस्कार मु भवानी लेटेस्ट न्यूज अपडेट पाई आपण एबे ही ओटीवी फेसबुक ट्विटर और यूट्यूब को लाइक शेयर फॉलो एवं सब्सक्राइब करंतु। बदलुछि समय बदलुछि अभ्यास ओटीवी डिजिटल से विश्वास।